गुड मॉर्निंग ऑल माय डियर फ्रेंड्स। सुबह सुबह मॉर्निंग में रनिंग करते हुए धीरे धीरे अपने पिकअप को स्पीड में लाते हुए प्रैक्टिस कर रहे हैं फील्ड में, जो हमारे घर के सामने है। हमने कुछ 2 से 4 चक्कर मारे, जिसमें हमको ये पता चला कि स्टेमिना कहाँ लगेगी और कहाँ कम हो गई है, जिससे उसको बूस्ट करने की हमें ज़रूरत है। और इसी तरह मैंने चक्कर काटा 4 से 5 चक्कर, और फिर हमने अपना कुछ एक्सरसाइज फील्ड पर ही किया। आप देख सकते हैं किस तरह हमने चक्कर मारा। हाँ Cut.